نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون صدق الله مولانا العظيم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. آج سلسلے کا 22واں درس ہے. اس سے قبل کی آیات میں منافقین کا ذکر تھا, ان کی بیماریوں اور خرابیوں کو بیان کیا گیا. اب اس بات کو مزید دو مثالوں کے ذریعے سمجھایا گیا ہے. مثالوں کے ذریعے چونکہ بات ذرا آسانی سے سمجھ آ سکتی ہے, اس لیے آپ کے سامنے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 17 اور 18 تلاوت کی ہے. اس میں اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں, مثلہم کمثل الذی استوقد نارا, ان کی مثال ایسی ہے جیسے کسی شخص نے آگ جلائی. فلما اضاءت ما حوله, پھر جب اس آگ نے اس شخص کے آس پاس کو روشن کر دیا, ذہب اللہ بنورہم, تو اللہ تعالی نے ان کی روشنی کو ختم کر دیا. وترکہم فی ظلمات, اور ان کو اندھیروں میں چھوڑ دیا, لا یبصرون, کہ وہ دیکھ نہیں سکتے. صم بکم عمی فہم لا یرجعون, صمن یہ لوگ بہرے ہیں, بکمن گونگے ہیں, عمیون اندھے ہیں, فہم لا یرجعون, پس یہ لوگ نہیں لوٹیں گے. مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ دو مثالیں دینے کی وجہ یہ ہے کہ منافقوں میں دو طرح کے لوگ تھے. یعنی یہ پہلی مثال جو دی گئی ہے, جو ابھی آپ کے سامنے آیت تلاوت کی ہے, یہ پہلی مثال ہے. دوسری مثال انشاءاللہ کل ہوگی. تو اس مثال کا خلاصہ یہ ہے کہ ان منافقوں کی مثال ایسی ہے جیسے کہ کوئی شخص جنگل بیابان میں آگ جلائے تاکہ اسے روشنی حاصل ہو, اور جب یہ آگ اس کے ارد گرد کو روشن کر دے اور اسے کچھ نظر آنے لگے تو اللہ تعالیٰ اس آگ کو بجھا کر ختم کر دے اور وہ شخص اندھیرے میں رہ جائے, اور اس کی یہ حالت ہو کہ نہ اسے کچھ دکھائی دیتا ہو, نہ کسی کی بات سن سکتا ہو, اور نہ منہ سے کچھ کہہ سکتا ہو. مفسرین کرام فرماتے ہیں, تفسیر انوار البیان جلد اول اور تفسیر عزیزی پارہ اول, وہ فرماتے ہیں کہ اس مثال میں ان منافقوں کی حالت کا بیان ہے جن کے دل میں کفر پختہ ہو چکا ہے, ان کا ایمان کی طرف کوئی میلان نہیں. البتہ وہ ایمان کا دعویٰ صرف دنیاوی مصلحت کی وجہ سے کرتے ہیں تاکہ مسلمانوں سے محفوظ بھی رہ سکیں, اور ان کے ساتھ شادی بیاہ کر کے ان کے وارث بھی بن سکیں, اور جہاد کے ذریعے حاصل ہونے والے مال غنیمت وغیرہ سے بھی اپنا حصہ وصول کر سکیں. لیکن جیسے ہی دنیا سے چلے جائیں گے یہ تمام فائدے دھرے کے دھرے رہ جائیں گے. اس مثال کی وضاحت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان منافقوں کے ظاہری ایمان قبول کرنے کو آگ جلانے سے, اس دعوے کے نتیجے میں ملنے والے فائدوں کو ارد گرد کے روشن ہو جانے سے, اور ان کے مرنے کو آگ کے بجھ جانے سے تشبیہ دی ہے کہ جس طرح آگ بجھتی ہی ہر طرف اندھیرا چھا جاتا ہے, اسی طرح مرتے ہی ان کو سخت عذاب میں مبتلا کر دیا جائے گا. بعض مفسرین فرماتے ہیں, تفسیر معالم العرفان میں ہے کہ اس مقام پر جن اندھیروں کا ذکر ہے اور جن میں منافقین سرگرداں ہیں ان کی بہت سی قسمیں ہیں, اور وہ ساری کی ساری قسمیں منافقین کی جماعت پر صادق آتی ہیں. سب سے پہلا اندھیرا کفر کا ہے. یہ لوگ صرف زبان سے ایمان کا اقرار کرتے تھے مگر ان کے باطن میں کفر کا اندھیرا بھرا ہوا ہوتا تھا. دوسرا اندھیرا جو منافقین میں پایا جاتا ہے وہ مکر و فریب کا اندھیرا ہے, جیسے پہلے گزر چکا, یخادعون اللہ والذین آمنوا, یہ وہی دھوکے اور فریب کا اندھیرا ہے جو وہ اہل ایمان کے ساتھ روا رکھتے ہیں. اسی طرح تیسرا اندھیرا دروغ گوئی افترا کا ہے.
जैसा कि पहले गुजर चुका बीमा कानू यकजिबून कि उनको दर्दनाक अजाब क्यों होगा, इसलिए कि वो झूठ बोलते थे। वो कहते हैं हम मोमिन हैं, हालांकि ये सरीह झूठ बोल रहे हैं और ये लोग हरगिज मोमिन नहीं, उनके दिल में कुफर रचा हुआ है, लिहाजा उनके ईमान के दावे झूठे हैं। मुनाफिकीन का चौथा अंधेरा तान तशनी का अंधेरा है। ये लोग अहले ईमान को अहमक और बेवकूफ कहते थे, हालांकि ईमान वाले आखरत के तलबगार हैं। उन्होंने दुनिया को छोड़कर आखरत को इख्तियार किया है, मगर मुनाफिक उनको बेवकूफी का ताना देते थे। जहालत दो किस्म की होती है, एक जहालत बसीत है और एक मुरक्कब है। यानी कोई शख्स किसी चीज से नावाकिफ हो तो ये उसकी जहालत बसीत है, जहले बसीत। और जब भी ऐसा शख्स मुतालका चीज से वाकफियत हासिल कर लेगा तो वो इस जहालत से निकल जाएगा। दूसरी किस्म वो जहालत मुरक्कब है। इसका मतलब ये है कि इंसान गलत बात को सही समझने लगे, बुरे अकीदे को अच्छा ख्याल करे। ये बहुत खतरनाक जहालत है, क्योंकि इससे निकलने की कोई राह नहीं है। ऐसा शख्स न गलत को गलत समझेगा और न वो इस जहालत से निकलेगा। इसलिए तो कहते हैं कि बिदअत और शिर्क ये ऐसे बुरे आमाल हैं कि इनसे इसके करने वालों को तौबा की तौफीक नहीं मिलती। और उसकी वजह क्या है कि शिर्क को बिदअत करने वाले तौबा की तौफीक से महरूम रहते हैं। उसकी वजह यही है कि वो जो काम कर रहे हैं वो सवाब समझकर ही कर रहे हैं, और जब वो सवाब समझ के कर रहे हैं तो वो तौबा किस बात की करेंगे। एक आदमी है, वो गुनाह करता है, झूठ बोलता है, उसे पता है कि मैं झूठ बोल रहा हूँ, झूठ गुनाह है। एक शख्स शराबी है, शराब पीता है, लेकिन शराब को गुनाह समझता है। एक चोर चोरी करता है, वो चोरी को गुनाह समझता है। तो अब वो चोर अपनी चोरी से तौबा कभी कर सकता है? शराबी शराब से कभी तौबा तायब हो सकता है? झूठा कभी अपने झूठ पर नादिम होकर तायब हो सकता है, क्योंकि वो गुनाह समझता है? लेकिन शिर्क और बिदअत इतने बड़े जुर्म है और ऐसे खतरनाक जुर्म है कि ये करने वाला कभी तौबा नहीं करता, इसलिए कि वो तो सवाब समझ कर रहा है, गोया कि वो गलत को ठीक समझ कर रहा है। तो यही जहालत मुरक्कब की किस्म है। तो मुनाफिकीन का भी पांचवां अंधेरा यही मुरक्कब जहालत है। वो अपने धोखे और फरेब को बड़ा अच्छा समझ रहे हैं और समझते हैं कि हम मुसलमानों को धोखा दे रहे हैं, हालांकि वो पांचवी किस्म के इस अंधेरे में मुब्तला है। और छठा अंधेरा मुआसी यानी गुनाह और शहवात का अंधेरा है। इताअत रोशनी है और मुआसी गुनाह ये अंधेरे हैं। जिन ख्वाहिशात की तकमील में ये लोग सरगर्दा हैं वो अंधेरा ही अंधेरा है। शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह अपनी तफसीर तफसीर अजीजी में फरमाते हैं कि सातवां अंधेरा कब्र का अंधेरा है। मुस्लिम शरीफ की रिवायत में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है कि ये कब्रें अपने मकीनों के लिए अंधेरों से भरी पड़ी हैं। हाँ, जो शख्स अपने दिल में नूर ईमान रखता हो उसको वहाँ भी रोशनी मुयस्सर होगी। जिसने दुनिया में अल्लाह ताला की रजा की खातिर नमाज पढ़ी उसकी कब्र में रोशनी होगी। ईमान वालों के दिल से रोशनी की लाट निकलेगी, नीज उनके आमाल सालेह की रोशनी उन्हें हासिल होगी। और बुखारी शरीफ की रिवायत में जनाब रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि इस दुनिया में किसी पर जुल्म किया गया तो जुल्म कयामत के दिन अंधेरों की शक्ल में सामने आएगा। यह कब्र में जाकर पता चलेगा कि जुल्म का अंधेरा किस कदर शदीद है। पुलिस सिरात से गुजरते वक्त हशर के मैदान में और फिर दोजख की गहराइयों में अंधेरों का एहसास होगा। अलगर्ज ये तमाम अंधेरे हैं जो मुनाफिकीन पर वारिद होंगे और ये लोग غضب الہی کا شکار ہوں گے۔ اللہ رب العزت ہمیں ان اندھیروں سے محفوظ فرمائے۔ ان لوگوں کی بدنصیبی کی حالت یہ ہے کہ سمن یہ بہرے ہیں، یعنی انہوں نے اپنی صلاحیتوں کو اس قدر خراب کر لیا ہے کہ صحیح بات کو سننے کے لیے تیار نہیں۔ یہ لوگ اس بدبختی کی بنا پر بکمن یعنی گونگے ہیں کہ ان کی زبان سے کبھی سچی بات نکلتی نہیں، دھوکے فریب اور جھوٹ کے سوا ان کی زبان پر کچھ نہیں آتا۔ پھر یہ بھی ہے کہ یہ لوگ
अच्छाई और बुराई में इम्तियाज नहीं कर सकते, इस लिहाज से ये लोग ओमयुन यानी अंधे हैं। उनकी जाहिरी आंखें तो मौजूद हैं मगर उनके दिल अंधे हैं, जो हक को बातिल में फर्क नहीं कर सकते। ईमान और शिर्क, सुन्नत और बिदअत उनके नजदीक बराबर हैं, उनके नजदीक इनमें कोई इम्तियाज नहीं है। फरमाया ये लोग कुफ्र और शिर्क और मुआसी में इस कदर आगे निकल चुके हैं, फहुम ला यरजऊन, कि अब उनके नेकी की तरफ वापस पलट आने की कोई उम्मीद बाकी नहीं रही। अल्लाह ताला ने पक्के मुनाफिकों का ये हाल बयान फरमा दिया। ला यरजऊन का ये माना भी बाज़ मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि जो शख्स मर गया उसकी वापसी का कोई इम्कान नहीं कि वापस आकर कोई नई कमाई कर लेगा। इंसान जो आमाल दुनियावी जिंदगी में कमा गया उनमें तगैर और तबद्दुल नहीं हो सकेगा। दुनिया में तो कई चीजें मनसूख भी कर दी जाती हैं मगर आखिरत में पहुँच कर दुनिया में किए गए आमाल में कोई रद्दो बदल नहीं हो सकेगा। और दुनिया में परवरदिगार आलम को राजी करना बहुत आसान है, वहाँ पर इंसान बड़ी कोशिश करेगा लेकिन कुछ नहीं बनेगा। और दुनिया में अल्लाह रब्बुल इज्जत को याद कर लेना, थोड़ा सा याद कर लेना, वो भी इंसान के लिए बाज़ औक़ात निजात का जरिया बन जाता है। उलमा ने लिखा है कि एक शख्स की वफात हुई, बाद अज वफात किसी ने ख्वाब में देखा तो उससे पूछा तेरे साथ क्या मामला पेश आया, तेरे साथ क्या बना, क्योंकि सच्चे ख्वाब नबूवत का 40वां या 46वां हिस्सा है। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझ पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नबूवत का दरवाजा बंद कर दिया, अब कयामत तक मेरे बाद नबी कोई नहीं आएगा। लेकिन फरमाया कि सच्चे ख्वाब वो बाकी रहेंगे, नबूवत का 40वां या 46वां हिस्सा है। तो ख्वाब सच्चे आना, सच्चे लोगों के ख्वाब भी सच्चे हुआ करते हैं। तो किसी उसके दोस्त ने ख्वाब में उसे देखा और पूछा कि क्या मामला तेरे साथ हुआ, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तेरे बारे में क्या फैसला सादर फरमाया। तो वो ख्वाब में मरने वाला ख्वाब में अपने दोस्त को जवाब में कहता है कि मैं तो बड़ा घबराया हुआ था, बड़ा खौफ लग रहा था, बड़ा डर लग रहा था, ना मालूम क्या होगा, आमाल पर नेकियों पर भरोसा नहीं था। जब यहाँ पे हाजिरी हुई तो मुझे कहा गया कि आज तेरी बख्शिश की जाती है एक छोटे से अमल की वजह से। मैंने पूछा अल्लाह वो कौन सा मेरा अमल है जो तेरी बारगाह में शर्फ कबूलियत पा चुका है। परवरदिगार आलम ने फरमाया कि एक मर्तबा तू अपने एक दोस्त के जनाजे में शरीक था, तेरा दोस्त फौत हुआ तू उसके जनाजे में शरीक था और जनाजा पढ़ने के बाद तू उसके साथ कब्रिस्तान भी गया। जब तेरे दोस्त को कब्र में उतारा गया, लोग मिट्टी डालने लगे, तो तूने भी बड़ी मोहब्बत से अपने दोस्त की कब्र पर तीन मुठियां भरकर मिट्टी की डाली थी। तुम्हारा उस वक्त अपने दोस्त की कब्र पर यह मिट्टी डालने का अंदाज हमें बहुत पसंद आया, आज उसकी वजह से तेरी बफरत करते हैं। बाज़ुकात की छोटी छोटी बातें जिनको हम समझते हैं इंसान के लिए निजात का जरिया बन जाती हैं। एक अल्लाह वाले दुनिया से जाते हैं, फौत होते हैं, जब अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में पहुंचे, अर्ज किया अल्लाह मेरे पास अमल तो कोई नहीं, नेकियां पहाड़ों जितनी कोई नहीं, छोटे से आमाल लेकर आया हूँ लेकिन उनका भी भरोसा नहीं, पता नहीं कबूल भी हो चुके हैं या नहीं। तो उसे कहा गया घबराओ नहीं, तेरी एक नेकी हमारे पास है, आज उसकी बरकत से तेरी बख्शिश किए देते हैं। उसने अर्ज किया वो कौन सी नेकी है, जवाब मिला एक दिन जब तू सफर से वापस आया था, थका हुआ था और आकर सो गया, फौरन नींद की आगोश में चला गया और नींद में थकावट की वजह से तेरा जिस्म चूंकि दुख रहा था और दुखते जिस्म के साथ नींद की हालत में सोते हुए तूने जब करवट बदलना चाही तो करवट बदलते हुए तेरी जबान से निकला था अल्लाह। तो उस वक्त तेरी जबान से हमारे नाम का निकल जाना ये अदा हमें इतनी पसंद आई कि उसकी बरकत से आज तेरी मफरत किए देते हैं। दुनिया की जिंदगी में ये आमाल सारे काम आते हैं, ये नेकियां हमारे काम आने वाली हैं, ये आखरत के खजाने में जमा होने वाली हैं। लेकिन मौत के बाद जब आमाल नामा बंद हो जाएगा वहाँ पर फिर न आमाल बदल सकेंगे, न इनमें रद्द बदल हो सकेगा, न वहाँ पर उसके अंदर कोई इजाफा हो सकेगा, फिर कोई सूरत बाकी नहीं बचेगी। तो इसलिए हमें चाहिए कि ये मोहलत जो अल्लाह ने दी है, ये जिंदगी जो अल्लाह रब्बुल
रब्बुल इज्जत ने अता की है। जितना वक्त मिले अल्लाह रब्बुल इज्जत की याद में, उसकी इताअत में, उसकी रजा के कामों में, उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तेबा में हम गुजार दें, ताकि दुनिया से जब जाने का वक्त आए तो साथ ठहरे हुए लोग वहाँ पर, मौजूद लोग तो रो रहे हों लेकिन हम जाने वाले वहाँ पर अपनी कामयाबी पर मुस्करा रहे हों। अल्लाह रब्बुल इज्जत उस वक्त की मुस्कुराहटें हमें नसीब फरमाए। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।